Great morning, everyone. Today we shall complete here class 11 chapter, and chapter is here "We Are Not Afraid to Die". This is last part, last pages of this chapter. And firstly, before reading, we shall start word meaning, which are very important and crucial role in the literature part. So in this pages here, page number 17 and 18 of the NCERT book. Page number 17 and 18 of NCERT book. So students, we are firstly doing this part. Okay. So look at your board. First is here, word meaning. Inhabitant. Inhabitants means resident or habitant. We can say habitant, or Hindi we can say Nivasi. Nivasi. Next, optimistic. Optimistic means hopeful or sanguine. Hopeful, aashavadi. In Hindi, aashavadi. Next is here, direst. Direst. Direst means here terrible. Terrible means terrible. Yes, scare. मतलब भयंकर. We can say भयंकर, terrible. Next is here, recurring. Recurring is the periodic. Recurring means here periodic, rotative. Periodic, rotative. Recurring means bar bar होने वाला. Bar bar bar. Recurring. Next is coarse. Coarse means cure or group. जैसे कुछ एक साथ बोलते हैं, group में बोलना या group में किसी चीज को गाना. That is coarse. Next is here bleak. Bleak means obvious. Obvious या direct, इसको बोलते हैं स्पष्ट, clear, that is bleak. Next is here volcanic. Volcanic is eruptive. Volcanic, eruptive. Next is stark. Stark means strong. Stark, stark means strong. Next is here slit. Slit means crack. Crack या leak, इसको बोलते हैं दरारें. Next year, caricature. Caricature means cartoon. Cartoon or bollocks. Cartoon or bollocks. So that is caricature. Cartoon. किसी की outline बनाना, caricature बनाना, that is cartoon. Clear? So students, these are important word meaning here. So we have completed this. Now we will start the reading section of this part. Clear? So we are going to start. Okay students, we are going to start here. I recheck and check my calculation. I have again and again check my calculation. We had lost our main compass. The narrator said that they had lost their main compass, and I was using a sphere and he was using a sphere compass which had not been corrected for magnetic variation. And it is not correct for magnetic variation. यानी जो magnetic का जो variation था, जो चुंबक का variation था, उसमें वो सही नहीं था. Which he is using a sphere. जो उसके पास sphere था, उसको वो use कर रहा था. I made an allowance for this and another estimate of the influence of the western current. तो I made an allowance. तो उसने एक allowance किया और इसके लिए an another estimate. And he again the other estimate, other अनुमान लगाया उसने कि इन्फ्लुएंस ऑफ द वेस्टर्न करंट, कि जो वेस्टर्न करंट का जो इन्फ्लुएंस है, जो प्रभाव है वेस्टर्न प्रभाव का, जो प्रवाह का, विच फ्लो थ्रू दिस पार्ट ऑफ इंडियन ओशन, जो इंडियन ओशन के इस प्रभाव के द्वारा वो बह रहा था, जो चल रहा था, तो उसका उसने एस्टिमेट लगाया, अनुमान लगाया. आफ्टर द कैलकुलेशन अबाउट 2 PM आई वेंट ऑन द ट्रैक एंड द आर्स लेट टू स्टीयर अ कोर्स ऑफ 185 degree. About 2 PM, लगभग 2 बजे जो है, I went to the track, मैं जहाज की छत पर गया, and asked lady to steer, steer means to remove the course of the ship, which means 185 degree, उसने 185 degree पर जहाज को मोड़ने के लिए कहा. If we were lucky, I told him with a conviction, conviction मैंने पूरे विश्वास के साथ कहा उसने, I did not fail, she could expect to see the island at about 4-5 PM. तो उसने कहा कि अगर हम लकी हुए तो वी कैन गेट
that island on the 5 at 5 p.m. Then with a heavy heart, I went below, climbed on my bunk and amazingly dozed off. Then with a heavy heart, तब बड़े भारी दिल के साथ I went below, climb on my bunk and after climbing the bunk and amazingly and surprisingly dozed off, और वो सो गया. When I woke up at 6 p.m. and the growing dark, and after when it was 6 p.m. there was growing dark and growing dark, तो अंधेरा हो रहा था. I knew we must have missed the island. और वो जानता था कि हमने आइलैंड को खो दिया, यानी हमारा आइलैंड जो है वो अब मिस हो गया है. ही नो वेरी वेल इट वॉज मिस्ड. नेक्स्ट देखिए, आई नो वी मस्ट हैव मिस्ड द आइलैंड एंड विद द सेल वी हैड लेफ्ट. उसने सोचा कि हमने उसको कहीं पीछे छोड़ दिया है, तो वी कुड नॉट हॉप टू द बीच बैक इन टू द वेस्टर्न विंड. तो वी कुड नॉट हॉप, देर इज नो हॉप टू बीट द बैक ऑफ वेस्टर्न विंड. जो पश्चिमी हवाएं थी वापस उनको वो बीच नहीं कर सकते, उनकी कोई आशा नहीं थी. वो सोचते थे कि हम वो वापस नहीं जा सकते. एट दिस मोमेंट अ टाउजल हेड, टाउजल मीन बड़े बालों वाला, टाउजल टाउजल होता बड़े बालों वाला, बड़े बालों वाला, ये इसको हम कन्फ्यूज बोलते हैं, कन्फ्यूज माइंड, ये कन्फ्यूज माइंड बोल सकते हैं. तो एक बड़े बालों वाला अपीयर बाय माई बंक, और वो मेरे बंक में आया. कैन आई हैव अ हग, हग मीन हियर आलिंगन कर, हग हग होता है आलिंगन, गले मिलना. तो उसने कहा कि क्या मैं गले मिल सकता हूँ. जोनथन आस्क्ड, इट्स मीन हिज सन आस्क्ड, शू वाज राइट बिहाइंड हिम, शू आल्सो बिहाइंड हिम. व्हाई आई एम गेटिंग अ हग नाउ, आई आस्क्ड व्हाई आई एम गेटिंग अ हग नाउ, इट्स मीन भी मैं गले क्यों मिलूं. बिकॉज यू आर द बेस्ट डैडी इन द वर्ल्ड, होल वर्ल्ड, इट्स मीन देस आर दैट यू आर द बेस्ट डैडी, बेस्ट फादर इन द वर्ल्ड एंड द बेस्ट कैप्टन, माई सन रिप्लाइड. नॉट जॉन today, not John, not today John, I'm afraid. The narrator said that not John today, I'm afraid today, I'm not confident today, mean to say of writer. Why? You must be, said Sue, you must be, and in a loud of the fact voice, in the loud voice they said you must be. You found the island, it means you got the island. What? I shouted, मैं चला, क्या हमने आइलैंड को पा लिया है, ढूंढ लिया है. It is out there in the front of us. The cards, cards mean said in a group, in the together voice, in the same voice, दोनों ने एक आवाज में चिल्ला कर रहा कि हाँ वो रहा हमारे सामने. As big as the battleship, यानी इतना बड़ा जितना एक battleship होता है, युद्ध पोत, battleship मैंने युद्ध पोत. I rush on the track and the pace with the relief at the stark outline of Il Amastrom. I rush on the track, that means jhaj ki chhat, rush means run, dorna, and gaze means dhyan se dekhna, gaze means dekhna, dhyan se dekhna. To maine dhyan se usko dekha. With the relief at stark outline, Stark होता है strong outline. Stark means strong. Stark means strong. Strong outline. तो उसकी जो strong outlines थी of the Isle Amastrom, और it was only bleak piece of volcanic. तो bleak piece, obvious. Obvious, direct, clear. तो bleak piece, और bleak का यहाँ पे अर्थ है clear. Bleak, ये इसको बोलेंगे clear. Bleak. It was a bleak piece of volcanic rock. यानी बिल्कुल ये clear था कि volcanic rock, volcanic में ज्वालामुखी, ज्वालामुखी का जो है एक टुकड़ा था.
with little vegetation, and there was a little vegetation on it. The most beautiful island in the world. It is the most beautiful island of the world. जब उन्होंने देखा कि उसको आउटलाइन को देखा तो ये देखा कि बहुत सुंदर संसार का सबसे सुंदर आइलैंड है, बहुत अच्छा आइलैंड. नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए. वी एंकर ऑफशोर फॉर नाइट्स. एंकर में लंगर डालना, जहाज को रोक लेना. वी एंकर ऑफशोर, ऑफशोर मैंने किनारे से थोड़ा दूर हमने जहाज में लंगर डाल दिया फॉर नाइट. बिकॉज दे रीच देयर एट नाइट एंड द नेक्स्ट मॉर्निंग ऑल 28 इनहैबिटेंट ऑफ द आइलैंड. इनहैबिटेंट मीन्स हियर, यहाँ पे निवासी, जिसको हम बोलते हैं निवासी, इनहैबिटेंट निवासी, रेजिडेंट जिसको हम बोलते हैं, ये रेज के वर्ड मीनिंग, इनहैबिटेंट रेजिडेंट और हैबिटेंट निवासी, जिसको हम हिंदी में भी बोलते हैं निवासी. तो उनके जो निवासी थे 28, कितने थे वहाँ पे 28 जो वहाँ के रहने वाले जो निवासी थे ऑफ द आइलैंड, चीयर एज दे हेल्प अस अशोर, तो बड़े खुश हुए और उन्होंने हमारी हेल्प की किनारे पर लाने के लिए. विद लैंड अंडर माई फीट अगेन माई थॉट वर फुल ऑफ लैरी एंड द हाव. दोबारा जब राइटर ने अपने पैरों के नीचे जमीन देखी तो माई थॉट, राइटर नरेटर एक्सप्लेन हियर, माई थॉट वर फुल ऑफ लैरी एंड हाव, तो मेरे विचार बिल्कुल भर गए लैरी से और हाव से, चीयरफुल एंड ऑप्टिमिस्टिक अंडर द डरेस्ट स्ट्रेस. डरेस्ट मीन कठोर, डरेस्ट डरेस्ट मीन कठोर, जो कठोर स्ट्रेस थी, टेरिबल डरेस्ट मीन टेरिबल कठोर डरेस्ट डाइस्ट मैंने टेरिबल टेरिबल जो टेरिबल स्ट्रेस थी या कठोर जो परिस्थितियाँ थी स्ट्रेस में भी वो चीयरफुल और ऑप्टिमिस्टिक रहे. अब वो बात करता मैरी की एंड ऑफ मैरी और मैरी हु स्टेड एट द व्हील फॉर ऑल दोज क्रूशियल आवर. क्रूशियल मैंने इम्पोर्टेंट, क्रूशियल क्रूशियल मैंने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट और उस क्रूशियल्स आवर में, इम्पोर्टेंट्स आवर में वो याद करता है मैरी को, हु स्टेड एट द विल, जो विल के ऊपर डटी रही, फॉर ऑल दोज क्रूशियल, उन महत्वपूर्ण समय में. मोस्ट ऑफ ऑल आई थॉट ऑफ द 7 ईयर ओल्ड गर्ल एंड मोस्ट ऑफ ऑल, सबसे ज़्यादा उसने जो सोचा 7 ईयर ओल्ड गर्ल के बारे में, हु डिड नॉट वॉन्ट टू अस टू वरी अबाउट अ हेड इंजरी. उसने 7 वर्ष की लड़की के बारे में सोचा कि जो अपने घाव के बारे में, अपनी चोट के बारे में बताकर उनको वरी करना, चिंतित करना नहीं चाहती थी. वही सबसे क्वेंटली टुक से मैंने अगेन रिकरिंग बार बार टुक 6 माइनर ऑपरेशन, जिसके 6 छोटे छोटे ऑपरेशन हुए टू रिमूव अ रिकरिंग ब्लड क्लॉट. एक ब्लड क्लॉट को ऑपरेशन हुए टू रिमूव द रिकरिंग, बार बार होने वाले ब्लड क्लॉट, जो खून के जो क्लॉट थे बिटवीन स्किन एंड स्कल, जो उसकी स्किन के बीच में और उसके स्कल के बीच में जो बार बार जो धब्बे पड़ रहे थे ब्लड के, तो उसको हटाने के लिए, उसको रिमूव करने के लिए, तो वही सबसे क्वेंटली जो बार बार जो है उसके 6 बारी बारी से उसके माइनर ऑपरेशन हुए. एंड ऑफ द 6 ईयर ओल्ड बॉय, और ही वॉज थिंकिंग अबाउट द 6 ईयर ओल्ड बॉय हु वॉज नॉट अफ्रेड टू डाई, जो मरने से नहीं डरता था. इट्स मीन व्हेन ही गॉट आइलैंड एंड ही गॉट अंडर हिज फीट एंड आइलैंड एंड द लैंड अगेन, देन ही थॉट ऑल द फैमिली ऑफ द शिप दे आर रिलेटेड, इंक्लूडिंग लैरी एंड द हॉब, मैरी, हिज सन, गर्ल एंड एवरीवन, एवरीवन दे फॉट विद द कॉरेज एंड आफ्टर द कॉरेज दे गॉट द आइलैंड एट द टाइम इन द डायरेस्ट सिचुएशन, डायरेस्ट स्ट्रेस एंड अगेन दे गॉट एंड ओवरकम द प्रॉब्लम. सो मेन फीचर्स ऑफ दिस लेसन इज हियर, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट लेसन फॉर आवर लाइफ इफ यू हैव फुल फेथ एंड डिटर्मिनेशन इन द गॉड एंड ऑन आवर सेल्फ एंड ऑन आवर लेबर
so we can achieve as you want to achieve. So dear students, keep it in your mind, there is a will, there is a way. Thank you and have a nice day. Okay students, so we have completed this part, we have completed our lesson, we are not afraid to die. In the last part we have come to know that after the lot of the struggle they have got the island, and when they got the island they felt a lot of joy, and after the some time, after the some month, again the narrator felt a light under his feet. So 28 have chanted, cheered them and welcomed them at that time, and they got again his life because they are hopeful. And hopeful is such a thing in which we can achieve everything. So our attitude, our thinking must be positive as the narrator. So thank you and have a nice day.